जब भी छींक आए तो अल्लाह का शुक्र अदा करें। सही बुखारी शरीफ की हदीस है, हज़रत सैयदना अबू हुरैरा से मरवी है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बेशक अल्लाह ताला छींक को पसंद फरमाता है और जमाई को नापसंद करता है। जब तुम में से किसी को छींक आए तो वो अल्हम्दुलिल्लाह कहे, तो हर सुनने वाले मुसलमान पर हक है कि वो उसे यरहमुकल्लाह कहे। अगर जमाई आए तो ये शैतान की तरफ से है। जब तुम में से किसी को जमाई आए तो जहाँ तक हो सके उसे रोके। तुम में से किसी को जमाई आती है तो शैतान उसे देखकर हंसता है।